क्या आप भी सर्दी जुकाम से परेशान हैं? दवाई लेने से पहले यह घरेलू नुस्खे आजमाइए और तुरंत राहत पाइए। पहला, अदरक के रस में शहद मिलाकर दिन में 2 से 3 बार लें। इससे आपकी खांसी और गले की खराश तुरंत कम होगी। दूसरा, तुलसी, काली मिर्च और अदरक वाली हर्बल चाय पिए। इससे आपको सर्दी जुकाम में आराम मिलेगा और इम्यूनिटी बढ़ेगी। तीसरा, गर्म पानी में नीलगिरी का तेल डालकर भाप लें। इससे आपकी बंद नाक खुलेगी और आपको तुरंत राहत मिलेगा। चौथा, रात को सोने से पहले हल्दी वाला दूध पिए। इससे आपकी खांसी और गले की सूजन दूर होगी। ऐसी ही हेल्दी टिप्स के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।